Hi, I'm Dr. P.K. Talwar, cosmetic surgeon, New Delhi, and I'm practicing cosmetic surgery for more than 30 years now. Previously, I was attached to Apollo and Max hospitals, and I'm running my own cosmetic laser surgery center at Greater Kailash Part 1, New Delhi. अभी हमारे पास रिसेंटली एक प्रश्न आया था कि डॉक्टर साहब मुझे स्नोरिंग बहुत ज़्यादा होती है और क्या ये राइनोप्लास्टी के द्वारा ठीक की जा सकती है। तो देखिए, स्नोरिंग या खर्राटे लेना ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है और आप देखेंगे हर परिवार में कोई ना कोई व्यक्ति होता है जो काफ़ी खर्राटे लेता है। तो कई बार इट बिकम्स ए न्यूसेंस ऑल्सो, और इसके कारण जो होता है स्लीप एपनिया भी कई बार हो जाता है। स्लीप एपनिया मतलब जब आप सो रहे हैं, सोते सोते आपकी सांस रुक जाना, जो कि कुछ केसेस में घातक भी हो सकता है आपके लिए। तो जो इसका स्लीप एपनिया के कई कारण हैं, स्नोरिंग के भी कई कारण हैं, लेकिन जो प्रश्न उन्होंने पूछा है कि क्या राइनोप्लास्टी से इसको ठीक किया जा सकता है, तो मैं देखिए उनको आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी स्नोरिंग का कारण कोई डेविएटेड नेजल सेप्टम है या सेप्टम जो टेढ़ा है, चाहे बोनी सेप्टम हो या कार्टिलेज सेप्टम हो, और अगर वो टेढ़ा है और उसके कारण आपको स्नोरिंग हो रही है, तो हाँ, हमारा उत्तर है कि उस केस में आपकी जो स्नोरिंग को इम्प्रूव किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। क्योंकि हम उस टाइम क्या करते हैं, हम लोग सेप्टम को ट्रीट करते हैं, सेप्टम को सीधा करते हैं। क्योंकि कई पेशेंट आते हैं जिनका हम्प भी निकला है, सेप्टम भी टेढ़ा है और उनको स्नोरिंग की भी प्रॉब्लम है। तो ऐसे केसेस में अगर हम सेप्टम को ठीक कर दें तो उनकी स्नोरिंग की प्रॉब्लम काफ़ी हद तक ठीक हो जा सकती है। और इसमें आप जो है स्लीप एपनिया या बाकी कोई ऐसी चीज़ है जो आपको आगे चल के आपकी हेल्थ के लिए घातक हो सकती है, उसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिलती है। तो अगर आपका जो खर्राटे मारना है और वो उसमें मेन कारण अगर सेप्टम है, तो हम ज़रूर वो चीज़ को उसको ठीक किया जा सकता है। और ये आपको डेफिनेटली इट्स ए बून फॉर द पेशेंट्स जो राइनोप्लास्टी कराते हैं, सेप्टो राइनोप्लास्टी कराते हैं, और अगर वो खर्राटे मार रहे होते हैं तो अब ये देखा जाता है कि इसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट हो जाता है, बशर्ते कि इस खर्राटों का कारण उनके सेप्टम ही हो। अगर वो किसी और कारण से हो रहे हैं तो नेचुरली उसमें इसका ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। तो सर्टेन केसेस, यस आई विल से, कुछ केसेस में जहाँ पे सेप्टम है, इट कैन बी इम्प्रूव्ड एंड इट कैन बी डेफिनेटली ट्रीटेड। और मुझे लगता है कि जो हमारे पेशेंट हैं जो ये सोच रहे हैं या स्नोरिंग है, उनको सेप्टम की प्रॉब्लम है और वो अगर कराने का सोच रहे हैं, तो उनका स्वागत है। वो अपने शहर में जहाँ कहीं भी हों, किसी अच्छे सीनियर कंसल्टेंट कॉस्मेटिक सर्जन के बारे में डिस्कस भी कर सकते हैं और उनको अपनी प्रॉब्लम बता सकते हैं, उसी हिसाब से उसका इलाज भी करा सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि मैं उन सर्जन जो भी हैं उनको जो प्रश्न उन्होंने पूछा है मुझसे, और मैं उसका सही तरह से उत्तर दे पाया हूँ। लेकिन अगर उनके मन में, आपके मन में इससे रिलेटेड कोई है, स्नोरिंग और राइनोप्लास्टी से रिलेटेड कोई भी शंका है, तो आपका स्वागत है। आप हमारी टीम से संपर्क करें, हमें बड़ी खुशी होगी आपके किसी भी प्रश्न का उत्तर देने में। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो कृपया से लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। थैंक यू वेरी मच।